देखो यार, हाल ही में बना भारत में दुनिया का सबसे ऊंचा पुल, जिसे बनाने में पूरे 17 साल लग गए। देखने में ये पुल जितना सुंदर लगता है, उतनी ही कठिनाई और मेहनत इसके कंस्ट्रक्शन में लगी है। तो आखिर कैसे बना दुनिया का सबसे ऊंचा पुल, तो चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, भारत का सबसे ऊंचा पुल हवा में लटक कर बनाया गया था। केबल क्रेन से लटक कर हुआ था चेनाब ब्रिज का निर्माण। जी हाँ, चेनाब ब्रिज को बनाने के लिए भारत में पहली बार केबल क्रेन सिस्टम का इस्तेमाल किया गया था, जो दोनों पहाड़ियों के बीच 359 मीटर ऊपर हवा में लटका हुआ था। ये टेक्निक इतनी कॉम्प्लेक्स थी कि इसमें एक एक स्टील के हिस्से को हवा में ले जाकर जोड़ा गया। इस तरीके का कंस्ट्रक्शन वर्क भारत में इससे पहले कभी नहीं हुआ था। ये सिर्फ एक पुल नहीं, बल्कि भारत की इंजीनियरिंग की उड़ान है। ऐसे ही साइंस और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोज के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।